Bismillahirrahmanirrahim. Masjid Darul Salam, Toronto, Canada. Friday after Asr Salah, 23rd of Ramadan, 10th of July, 2015. Foundation of Parda from Surah Ahzab. The Bayan is presented by Hazrat Maulana Mufti Saeed Ahmed Palanpuri Shahab Damat Barakatuhu. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajeem. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلك أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله إلا أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما صدق الله مولانا العظيم. کل میں نے بتایا تھا بھائیو کہ حجاب کے معنی ہیں پردہ. دو چیزوں کے درمیان کی آڑ. اور قرآن کریم میں جہاں حجاب کا حکم آیا ہے تو وہ چہرے ہی کے چھپانے کا بیان ہے اور باقی بدن کا کوئی تذکرہ نہیں کیا ہے. اس کا تذکرہ سورہ نور میں ہے. سورہ نور میں چہرہ ہتھیلیاں اور پاؤں کے کھلے رکھنے کی محارم کے درمیان اجازت تھی, محرموں کے درمیان اور محرم جیسوں کے درمیان 12 کی لسٹ دی تھی. اس 12 افراد کے درمیان میں چہرہ ہتھیلیاں اور فقہا نے پیروں کو بھی ملایا, ان کے کھلا رکھنے کی اجازت دی تھی. ان تین میں سے جب حجاب کا حکم آیا تو چہرہ چھپانے ہی کا ذکر کیا, ہاتھوں اور پیروں کے چھپانے کا تذکرہ نہیں کیا. یہ مضمون شروع ہوا ہے اس آیت کریمہ سے جو میں نے پڑھی. اور ایک طریقہ ہے, وہ طریقہ یہ ہے کہ بڑوں کو حکم دیا جائے, بڑوں کے تعلق سے حکم دیا جائے تو وہ چھوٹوں کے تعلق چھوٹوں کے لیے بھی اور چھوٹوں کے تعلق سے بھی وہ حکم ہو جاتا خود بخود. آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد میں اللہ نے تمام زمینی مخلوقات کو حکم دیا کہ یہ نئی مخلوق میں نے پیدا کی ہے آدم, اس کے سامنے ساری زمینی مخلوقات سرنڈر ہو. ہوئے سب ہوئے, لیکن اس کا تذکرہ قرآن میں جگہ جگہ ہی آیا ہے. اللہ نے فرشتوں سے کہا, اللہ نے فرشتوں سے کہا, اللہ نے فرشتوں سے کہا, دیگر مخلوقات کا کوئی تذکرہ ہی نہیں. مفسرین کرام کہتے ہیں, یہاں رک کر یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ فرشتے آسمان کے فرشتے نہیں ہیں, زمینی فرشتے ہیں. اور زمین پر فرشتے انسان سے بہت پہلے سے بسے ہوئے ہیں.
इंसानों से पहले इस जमीन पर जिन्नात बसे हुए थे, जिन्नात से भी पहले जमीन पर फरिश्ते बसे हुए थे, फिर फरिश्तों के बाद जब जिन्नात को पैदा किया तो फरिश्तों को खत्म नहीं किया, फरिश्तों को बाकी रखा और जिन्नात भी जमीन पर पैदा हो गए। फिर जिन्नात एक लंबे अरसे तक फरिश्ते और जिन्नात इस जमीन पर बसे रहे, फिर जब इंसान के पैदा करने का वक्त आया और आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो फरिश्तों को और जिन्नात को हटा नहीं दिया, वो रहे और इसी जमीन के ऊपर इंसान को भी पैदा कर दिया। अब तीन मखलूक हैं, वो तीन नहीं करोड़ों मखलूक हैं इस जमीन पर एक साथ हैं, गिन नहीं सकता इंसान। और करो अलग अलग मखलूकात को नहीं, जमीन पर सांप कितनी किस्म के हैं उनको कोई गिन नहीं सकता, चींटियां कितनी किस्म की हैं उनको कोई गिन नहीं सकता, मकड़ियां कितनी किस्म की हैं उनको कोई गिन नहीं सकता। ये बेशुमार मखलूकात इसी जमीन पर बसी हुई है और सब मखलूकात एक साथ बसी हुई। तो जहां हम बसे हैं यहीं जिन्नात भी बसे हुए हैं, यहीं फरिश्ते भी बसे हुए हैं, यहीं दीगर हैवानात भी बसे हुए हैं। और अल्लाह ने सबके दरमियान में आड़ कर रखी, एक दूसरे के ऊपर बगावत नहीं करते, एक सरकशी नहीं करते, हर एक का दायरा है, उस दायरे में रहते हैं। हो सकता हमारे मकान के अंदर दीवार के अंदर सांप रह रहा हो, हमारे यहाँ एशिया में तो मकान कच्चे मकानात होते हैं, पुराने जमाने के मकानात होते हैं, दीवार जब मकान ढाते हैं तो दीवार में से सांप निकलता है, और मकड़ियां और चूहे और पता नहीं क्या क्या मखलूकात हैं वो भी हमारे घर में और हमारी दीवारों में रह रहे हैं, हम भी रह रहे हैं, क्या फर्क पड़ता है। तो इतनी बात मैं समझाना ये चाहता हूं कि आदम अलैहिस्सलाम को जो सजदा करने का हुक्म था, सरेंडर होने का हुक्म था, वो आसमान के फरिश्तों का नहीं था, वो जमीन के फरिश्तों का था। और ये सरेंडर होने का हुक्म सारी ही मखलूकात को था, मगर कुरान में जगह जगह फरिश्तों का तज़किरा आया है। जब हमने फरिश्तों से कहा सजदा करो, हमने फरिश्तों से कहा सजदा करो, सबने सजदा किया, इबलीस ने नहीं किया। तो अब लोग कहते हैं कि इबलीस को तो अल्लाह ने हुक्म ही नहीं दिया था, फरिश्तों को हुक्म दिया था, इबलीस ने सजदा नहीं किया तो क्या हर्ज है। तो फिर उसके तरह तरह से जवाब देने पड़ते हैं, मगर सूरह कहफ में है कि इबलीस ने सजदा नहीं किया, फसका अन अम्र रब्बी, वो अपने परवरदिगार के हुक्म से आउट गया। मालूम हुआ कि उसको हुक्म दिया था, इसलिए मैंने कहा कि ये सब तकल्लुफ करने की जरूरत नहीं है, तमाम जमीनी मखलूकात को हुक्म था कि आदम के सामने सरेंडर हो, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम को जमीन में अल्लाह का डिप्यूटी बनकर आना है, कारखाने में मैनेजर बनकर आना है, कारखाने के तमाम मुलाजिमीन मैनेजर के सामने सरेंडर करेंगे तभी तो वो मैनेजर कारखाना चलाएगा, वरना कैसे चलाएगा। बस इंसान खलीफा बनकर नाइब बनकर आएगा, आ रहा है, और उसको एक दस्तूर असासी दिया जाएगा, वो दस्तूर असासी उसे सारी कायनात पर नाफिज करना है, अपनी सबसे पहले अपनी जात पर नाफिज करना है, फिर दूसरों पर नाफिज करना है। खलीफा का यही मतलब होता है, कायम मकाम नाइब मैनेजर का यही मतलब होता है। तो वहां उलमा ये फरमाते हैं कि अशरफ मखलूकात उस वक्त फरिश्ते थे, इसमें इंसान का एक्सेप्शन करना पड़ेगा, इंसान तो अशरफ है। एक हमारे अकाइद की किताबों में है कि जो खवास से इंसान है वो खवास से मलाइका से भी अशरफ हैं, अफजल हैं। तो आदम अलैहिस्सलाम तो नबी हैं, वो तो फरिश्तों से भी अफजल हैं,
और फरिश्ते भी कौन से, जमीनी आसमान के नहीं, तो जमीनी फरिश्तों से जबर दर्जा औला अफजल है। तो इसलिए मैंने कहा कि थोड़ा एक्सेप्शन करना पड़ेगा, इंसान को मुस्तस्ना करके जितनी जमीन में मखलूकात हैं उनमें फरिश्ते सबसे अफजल। जब उनको अफजल मखलूक को हुक्म दिया कि नई मखलूक जो मैंने पैदा की है उसको सजदा करो, तो जो दूसरे गैर अफजल मखलूक हैं, जिन्नात हैं और चरिंद हैं, परिंद हैं, दरिंद हैं, ये चरिंद, परिंद, दरिंद ये सब इंसान से पहले पैदा हुए हैं जमीन पर। कुरान करीम में है कि जब आदम अलैहिस्सलाम के दो लड़कों में से एक लड़के ने दूसरे लड़के को कत्ल किया, काबिल ने हाबिल को कत्ल किया, काबिल ये लड़का था और नहायत नाकाबिल था, नाम तो काबिल था उसका लेकिन था बड़ा नाकाबिल, जब उसने कत्ल किया तो पहली लाश हुई। अब इस लाश को क्या करना, तो कुरान में है फबअसल्लाहु गुराबन, अल्लाह ने एक कौवा भेजा। किताबों में लिखते हैं दो कौवे आए, लड़े, एक ने दूसरे को मार दिया, फिर एक ने पैरों से जमीन हटा करके उसको अपने मरे भाई का, दूसरे कौवे को मरे हुए को लाकर डाला, फिर पैरों से मिट्टी कर दी, ये सब ऐसी ही बात है। कुरान कहता फबअसल्लाहु गुराबन, एक कौवा अल्लाह ने भेजा और उस कौवे ने आकर जमीन कुरेद करके इंडिकेटर दी, इशारा दिया कि इस तरह जमीन खोद करके अपने भाई की लाश को छुपा, तो सर पकड़ कर बैठ गया कि मेरे अंदर तो इस कौवे जितनी भी अक्ल नहीं है। ये कुरान करीम में है, मुझे तो इसमें ये बताना है कि कौवे इंसान से पहले पैदा हुए हैं, और कौवे ही नहीं तमाम चरिंद, परिंद, दरिंद सब इंसान से पहले पैदा हुए हैं, इंसान तो बाद में पैदा हुआ है, क्योंकि इस कायनात का दूल्हा इंसान है। और लौंडे की शादी करनी होती है तो दुल्हन के आने से पहले कमरा सजा दिया जाता है, सब तैयार कर दिया जाता है, जरूरी सामान कर दिया जाता है। बस इंसान जब इस कायनात का दूल्हा है तो उसके पैदा करने से पहले अल्लाह ने आसमान और जमीन और तमाम मखलूकात को पैदा किया और आसमान को मुजयन कर दिया, जमीन को बिछोना बना दिया, बारिशें शुरू हो गई, खेतियां शुरू हो गई, जमीन में से घासें उगना शुरू हो गई, फिर बाद में इंसान पैदा हुआ। तो उस वक्त इस इंसान का एक्सेप्शन करो, बकिया जितनी मखलूकात जमीन पर हैं उनमें से अशरफ फरिश्ते हैं। जब अल्लाह ने उनको हुक्म दिया कि आदम को नई मखलूक के सामने झुको, तो दूसरी जो छोटी मखलूक है उनको तो बदरजा औला ये हुक्म है किसके सामने झुको। और सूरह काफ में सराहत है कि ये शैतानों को, जिन्नात को भी ये हुक्म था, और जिन्नात को जब हुक्म था तो जिन्नात से छोटे दर्जे की जो मखलूकात है सबको हुक्म था। फिर यहां एक सवाल और खड़ा करते हैं कि सजदा तो अल्लाह के अलावा कोई जायज नहीं है, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा कैसे करवाया? तो उसका जवाब वो है जो हजरत शाह वलीउल्लाह साहब अलैहि रहमा ने और काजी बेजावी के हवाले से, हजरत शाह वलीउल्लाह साहब अलैहि रहमा ने काजी बेजावी के हवाले से हुज्जतुल्लाहिल बालिगा में मतलब बयान किया है एक आयत का। वो आयत है सूरह अहज़ाब की, इन्ना अरज़्नल अमानता अलस समावाति वल अर्ज़ वल जिबाल फअबैना अन यहमिलनहा वअशफ़क़ना मिनहा वहमलहा इंसान इन्नहु काना ज़लूमन जहूला।
अमानत, तकलीफ़ शरई, जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी अल्लाह ने पेश की आसमानों के सामने, जमीन के सामने, पहाड़ों के सामने, तो उन्होंने अमानत उठाने से इनकार कर दिया और सहम गए, डर गए, हमारे बस का नहीं इस अमानत को उठाना। तो ये अमानत किस तरह पेश की थी, तकलीफ शरई किस तरह पेश की थी? ऐसा नहीं था जैसे हम टोकरे में घास दाना लेकर भैंसों और बकरियों के सामने पेश करते, इस तरह पेश नहीं की थी। काजी बेजावी रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर में लिखा था कि अल्लाह ने अमानत को इन मखलूकात के एबिलिटी के साथ कंपेयर किया, मुवाजना किया कि इस अमानत के उठाने की इन मखलूकात में सलाहियत है या नहीं, तो देखा कि इन मखलूकात में कतअन सलाहियत नहीं है। इनकार करने का यह मतलब है वरना अल्लाह की कोई मखलूक अल्लाह के हुक्म से इनकार नहीं कर सकती सिवाय बाज इंसानों के। कसीरु मिनन नास तो इनकार करते हैं, बाकी कोई मखलूक अल्लाह के हुक्म से इनकार नहीं कर सकती। आसमानों ने, जमीन ने, पहाड़ों ने कैसे इनकार कर दिए? तो इनकार करने का मतलब है इस अमानत, रिस्पॉन्सिबिलिटी, तकलीफ शरई को बर्दाश्त करने की इन बड़ी बड़ी मखलूकात के अंदर एबिलिटी नहीं पाई, कंपेयर करना। बस इसी तरीके से मेरे भाइयों, मैंने सजदा करना, कोई जैसा हम नमाज में सजदा करते हैं या बरेलवियों के यहां पीरों को बाकायदा सजदा करते, पीर खड़ा रहता है और लोग आते हैं एकदम सजदे में गिरते हैं, बाकायदा सजदा, वो पीठ पर हाथ लगाता है। बरेलवियों के ये रिवाज है पीरों को सजदा करने का, और कब्रों, ये तो पीरों के सजदा करने का तो आप शायद देख न सके। मुझे एक शख्स ने मोबाइल में फोटो दिखाया, एक पीर खड़ा है और सब लोग आकर सजदा करते हैं, वो पीठों पर हाथ रखता है। और कब्रों को सजदा करना तो आम है, हर कोई देख सकता है। तो ये जो पीरों को और कब्रों को सजदा करना है, सजदे का यही मफहूम नहीं है, मातहती कबूल करना, इसी को मैंने कहा सरेंडर हो जाओ। बस दरख्त वो भी सरेंडर होंगे, जानवर वो भी सरेंडर होंगे, जिन्नात वो भी सरेंडर होंगे, फरिश्ते वो भी सरेंडर होंगे। सरेंडर होंगे, पूजा नहीं करेंगे। अब एक सरेंडर करने की क्या शक्ल थी, वो शक्ल इसी तरह समझना चाहिए कि जैसे अमानत को कंपेयर किया है, इसी तरह से अफजल मफजुल का मुवाजना किया। तो इंसान जो नई मखलूक पैदा हुई है, वो सब मखलूकात से अफजल साबित हुई और उसके मुकाबिल दूसरी तमाम मखलूकात है वो मफजुल हुई। बात दूर तरफ चली गई, मैं तो ये समझा रहा था के बड़ों को जो हुक्म दिया जाए, मलाइका को जो हुक्म दिया गया, वो दूसरी छोटी मखलूकात के लिए भी था। जिन्नात को भी हुक्म था, चरिंद परिंद दरिंद सबको हुक्म था कि आदम के सामने झुको, आदम की बढ़ाई मानो। अब हम इसको बॉस मैनेजर बनाकर कारखाने में उतार रहे हैं, उतारेंगे, लिहाजा इसके तसर्रुफ में हर चीज इंसान के तसर्रुफ में है। बड़े से बढ़िया समंदर दरिया इंसान ने उसको पामाल कर रखा है, अपने पैरों के नीचे दरियाओं को रौंद रखा है। बड़े से बड़ा जानवर, शेर, गैंडा इंसान के साथ इशारों पर नाचता है, हाथी जैसा नाचता है इंसान के इशारों पर। बड़े से बड़ा जहरीला दरिंदा, सांप बिच्छू सब इंसान की टोकरी के अंदर बंद करके उसकी फरमान बरदारी करते हैं। जहां तक इंसान का ताकत बढ़ती है, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती, एकदम नहीं बढ़ती। अब आहिस्ता कहां कहां जाएगी ताकत, आसमान के नीचे जितनी मखलूकात है सब तक जाएगी। अब तक आसमान पर कमंडे फेंकने लगा, मिर्रीख और जोहरा तक दौड़ने लगा, कहां तक जाएगा? इंसान की पूरी कायनात इंसान के तसर्रुफ में की गई है, इंसान को खलीफा बनाया है।
और कानून दिया है, वो कानून हर शख्स को, हम में से हर शख्स अल्लाह का खलीफा है। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलीफा हैं, तो उनकी औलाद में से हर हर शख्स अल्लाह का खलीफा है। और खलीफा की मैंने मिसाल दी कि कारखाना है, उसमें बॉस ने मैनेजर भेज दिया और उसको बाय लॉज दिया कि इस कानून के मुताबिक कारखाना चलाना है। इन हर इंसान को अल्लाह ने बाय लॉज दिया है, ये रहा बाय लॉज। इस कानून को हर इंसान को पहले अपनी जात पर नाफिज करना है और फिर अपने सर्कल और दायरे में नाफिज करना है। खलीफा होने का ये मतलब है। ये यूनिवर्सिटी वाले जो खलीफा का मतलब बयान करते हैं फलसफियाना, वो मतलब नहीं है, सीधा सादा मतलब है। बॉस कारखाने का मालिक है, मगर वो किसी वजह से कारखाना देखने नहीं आ रहा, तो उसने बा इख्तियार मैनेजर बिठा दिया। बा इख्तियार के माने हैं बॉस के इख्तियार सारे और जो मुलाजमीन है उन पर बा इख्तियार, और फिर उसको कानून दे दिया। अब ये कानून उस बॉस मैनेजर को अपनी जात पर भी कानून नाफिज करना है, मुलाजमीन पर भी करना है। ये अल्लाह ने हर इंसान को, हर इंसान अल्लाह का खलीफा है, उसको ये कानून दिया है कि ये कानून तू अपनी जात पर नाफिज कर, और फिर तेरा जो दायरा हो, बीवी बच्चे रिश्तेदार घोड़ा बिल्ली कुत्ता जो तूने पाल रखा है, तेरे दायरे में जो आते हैं, उस सब पर अल्लाह का कानून नाफिज कर। जानवर पाले और भूखा मारा तो कयामत के दिन अल्लाह के यहां सवाल होगा कि तेरे दायरे में हमने इस जानवर को दिया था, तूने पाला था, क्यों भूखा मारा। खैर, उसके बाद एक दूसरा कायदा समझो भाई। हिजाब का मजमून शुरू हुआ है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर से, फिर बाकी सारी उम्मत को उस जेल में लिया है। तो हिजाब का हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से शुरू किया है। सबसे पहले हुजूर की बीवियों को अहकाम दिए हैं पर्दे के, फिर उन अहकाम में मोमिनिन को भी ले लिए, फिर हुजूर को जो अहकाम पर्दे के दिए हैं वो मजमून शुरू किया है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुकूक से। हुजूर की बीवियों के हिजाब का मसला हुजूर के हुकूक से शुरू किया है, फिर हुजूर के हुकूक जो हैं वो भी नेगेटिव पॉजिटिव दोनों तरह के हुकूक बयान किए। यहां से मजमून शुरू हुआ है। अब अगर हर हर मजमून को मैं खोलूंगा तो बात बहुत लंबी हो जाएगी, लिहाजा शॉर्ट चले ताकि जल्दी से मंजिल पर पहुंचे। फरमाया, अय वो लोगों जो ईमान लाए हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में मत जाया करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तदखुलू बुयूतन नबी, जो लोगों में पेकल मैंने कहा था कि इंसान रहन सहन में मिलजुल कर रहने का आदि है, मदनी तबा है, इसलिए कोई आदमी घर में बैठता ही नहीं। जरा फुर्सत मिली कि चौराहे पर जाकर बैठ जाएगा, भागल पर जाकर बैठ जाएगा, किसी दोस्त के घर में जाकर बैठकर गप शुरू कर देगा। औरतें तो हमारे यहां बिचारी जाती नहीं, वो भी कभी कभी जाती हैं, लेकिन आमतौर पर औरतें नहीं जाती। मगर यहां यहां मियां साहब किसी दोस्त के यहां चले गए तो बीवी भी उठा करके मार्केट में घूमने फिरने चली गई। भी तुझे घूमना है, दोस्तों में जाना है, मुझे नहीं जाना, ये भी जाती है। हालांकि चाहिए ये कि अपने घर में रहो, बेजरूरत कहीं मत जाओ, न औरतें जाए न मर्द जाए, अपने घर में रहो और जरूरी काम में लगे रहो। जब हम वुजू करते हैं तो वुजू की
कई दुआएं हैं, जैसे बैतुल खला आप जाना चाहें वॉशरूम, तो कई दुआएं हैं, उनमें से एक दुआ है बिस्मिल्लाह। बस आप बिस्मिल्लाह कहकर बायां पैर लेटरिन में रखिए, सिर्फ बिस्मिल्लाह, इतनी भी दुआ है। तो हदीस शरीफ में है कि आदमी के शर्मगाह और शैतान की नजरों के बीच में पर्दा पड़ जाता है। अब शयातीन को इंसान की शर्मगाह नजर नहीं आती। ऐसे ही वुजू की भी कई दुआएं हैं, उन दुआओं में से एक दुआ है अल्लाहुम्मा अग़फिरली ज़म्बी व वस्सिअली फी दारी व बारिकली फी रिज़्क़ी। ऐ अल्लाह, मेरे लिए मेरा गुना माफ फरमाइए। देखो, अरबी अल्फाज याद न रहे तो ये तर्जमा जो मैं कर रहा हूं, ये तर्जमा भी पढ़ सकते हो। ये तर्जमा करने से भी दुआ हो जाएगी। अरबी के अल्फाज अगर याद करो, वाह वाह, न कर सको तो उर्दू अल्फाज से भी काम चलेगा। ऐ अल्लाह, मेरे लिए मेरा गुना माफ फरमा, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी, और मेरे लिए मेरे घर में गुंजाइश पैदा फरमा, वस्सिअली फी दारी, मेरे लिए मेरे घर में गुंजाइश पैदा फरमा। लोगों के लिए अपने घरों में गुंजाइश नहीं है, बस खाने पीने और पढ़ने के लिए घर में आते हैं, खाया पिया पढ़े और जरा फुर्सत मिली तो फौरन निकलकर होटल पर जाकर बैठ गए, भागल पर जाकर बैठ गए, चौराहे पर जाकर बैठ गए, किसी दोस्त के घर जाकर गप करने बैठ गए। अगर ये दुआ करते रहोगे तो ये नहीं करोगे। मेरे लिए मेरे घर में गुंजाइश पैदा कर, घर में रहकर कुछ करो। स्मॉल इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज तो घर में की जा सकती है, घर में बैठकर चार पैसे कमा सकते हो, चौराहे पर बैठकर होटल पर बैठकर तो चार पैसे तुम जाया करोगे, और घर में बैठकर कुछ न कुछ काम करो। मेरे लिए मेरे घर में गुंजाइश पैदा कर, और मेरे लिए मेरी रोजी में कुशादगी फरमा। मालूम हुआ कि घर में बैठकर चार पैसे कमाओ जब तो रोजी में कुशादगी होगी। तो ये दुआ इसलिए सिखलाई गई है कि लोग खामखा वक्त जाया करते हैं, और सिर्फ आम मुसलमान ही वक्त जाया नहीं करते, मौलवी भी करते हैं। मौलवी के पास में 8 घंटे 6 घंटे पढ़ाना है या 3 घंटे नमाज पढ़ानी है, और बाकी वक्त उसके पास खाली है, कोई काम नहीं करेगा। अरे बहुत सी छोटी छोटी सन्नतें घरों के अंदर की जा सकती हैं, वो चार पैसे घर में रख कर कमा सकते हैं, मगर नहीं कमाएगा, इधर उधर भटकेगा, मोबाइल लेकर इधर मारेगा, और फिर शिकायत करेगा, मोहतमिम तनख्वाह थोड़ी देता है, कमेटी तनख्वाह थोड़ी देता है, हमारा गुजारा नहीं चलता। अब शिकायतें करता फिर रहा है। अरे तेरे पास जो कम से हर आदमी के पास में कम से कम 6-8 घंटे जायद होते हैं एक्स्ट्रा, उन 6-8 घंटे में घर में बैठकर कोई काम कर, तो तुझे फिर कमेटियों की और मोहतमिम की शिकायत नहीं करनी पड़ेगी। तो आम मुसलमानों के लिए यही है, लेकिन लोग बड़ों के यहां, और बड़ों के यानी बहुत बड़ों के यहां खामखा पहुंच जाते हैं, भाई क्यों आए? हजरत जियारत को आया हूं। अरे मैं मर गया हूं जो जियारत को आया। आते हैं लोग, आ गए, अस्सलाम वालेकुम, भाई क्यों आए? कहते हजरत जियारत को आया हूं। तो मैं कहता हूं मैं मर गया हूं जो जियारत को आया। अब वो जब तक आया है, जब तक बैठा है, हम कोई काम नहीं कर सकते। उसके पास तो कोई बेकार टाइम की कोई कीमत है नहीं, और हमारे पास भी आकर आकर बैठ गया, अब हम कोई काम नहीं कर सकते। तो बहुत बड़े लोगों के पास में इजाजत मिले बगैर, लिए बगैर नहीं जाना चाहिए।
कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तदखुलु बुयूतन नबी इल्ला युज़ना लकुम। बे बुलाए मत जाओ, बगैर इजाजत के मत जाओ। हाँ, इजाजत तुम्हें दी लो और इजाजत मिल जाए तो फिर जा सकते हो। तो वो पहले से तैयार होगा और जिस काम के लिए गए हो उतना काम करके चले आओ। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कायनात में कोई बड़ा नहीं। तो हुजूर के हुकूक बयान किए जा रहे हैं, कहे वो लोगों जो ईमान लाए हो नबी के घरों में बे इजाजत मत जाया करो। मान न मान मैं तेरा मेहमान। आदम का बैठा है, जाता ही नहीं, न खुद बेकार बैठा है और न हमें काम करने देता है। तो फरमाया इजाजत के बगैर मत जाओ। इजाजत मसलन खाने पर मदऊ किया है, इला युज़ना लकुम इला तामिन, खाने पर मदऊ किया है। जब मदऊ किया है तो परमिशन हो गया। तो फरमाया कि अगर तुम्हें खाने पर मदऊ किया है तो ये परमिशन है, जरूर खाने पर जाओ, मगर खाना रिवाज है 11 बजे खाना खिलाने का दोपहर को। अब तुम जाकर 8 बजे बैठ गए, अस्सलाम वालेकुम, क्यों बे आए? हजरत आपने दावत दी है। अरे दावत अल्लाह के बंदे 11 बजे दी है, खाने का उर्फ है 11 बजे आने का है, तू 8 बजे आकर बैठ गया, अब हम कोई काम नहीं कर सकते। तो फरमाया गैरा नाज़िरीन ना हो इल्ला युज़ना लकुम इला तामिन, अगर खाने पर मदू किया गया तो जाओ, लेकिन गैरा नाज़िरीन ना हो उसके पकने के इंतजार में पहले से जा मत, बैठो। फरमाया इन ज़ालिकुम काना युज़िन नबी फयस्तहयी मिनकुम। वलाकिन इज़ा दुईतुम फदखुलु, जब तुम्हें बुलाया जाए यानी जो उर्फन 11 बजे का टाइम है, दोपहर को मेरे यहाँ खाना खा लेना, दावत दी। अब दोपहर को खाना खाने का उर्फ में कितने बजे खाना खाया जाता है, उस वक्त ही तो जाना है, लिहाजा जब तुम्हें बुलाया जाए उस वक्त तो जाओ। लेकिन इज़ा दुईतुम फदखुलु, खा लिया, खाना खाने के बाद में जाओ, खाने को ही तो बुलाया था, यहां बैठकर गप करने के लिए थोड़ी बनाया था, बुलाया था, खाना खाकर फारिग हो जाओ। भला कि निजा दुआई तुम फदखुलू फैजा ताइम तुम फंतशिरू, मुंतशिर हो जाओ, जाओ। वला मुस्तानसी न ले हदीस, बातों में जी लगा करके बैठे हैं, किसके साथ? साहेब खाना के साथ नहीं, आपस में गप कर रहे हैं। जैसे हमारे यहां हिंदुस्तान में जगह जगह अल्लाह के फजल से मस्जिदें हैं, छोटी छोटी मस्जिदें, और हमारे यहां मस्जिद में कोई आपस में बात नहीं करता, कोई बात जरूरी है तो इशारे से कह दिया। और यहां बहुत दूर दूर मस्जिदें हैं, इसलिए मुसलमान बहुत कभी कभी इकट्ठा होते हैं, तो मस्जिदों में आए और बातें शुरू, मस्जिदों में आए और बातें शुरू। मैं इन मुल्कों में 35-40 साल से आ रहा हूं, बर्तानिया का भी ये हाल था, मस्जिदें कम्युनिटी सेंटर थी, खाना भी हो रहा है, बातें भी हो रही हैं, नमाज भी पढ़ी जा रही है। इस मुल्क में भी यही हाल था, समझाया समझाया समझाया, अल्हम्दुलिल्लाह अब बर्तानिया में तो पूरा काबू हो गया, मस्जिदें अलग हैं और पैसेज अलग कर दिया है, जिसको बातें करनी हो पैसेज में जाओ, मस्जिद का जो एरिया है इसमें बातें नहीं। यहां भी अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला काबू में आ गया है, मगर नमाज से पहले तो काबू में आया है, नमाज खत्म होते ही बातें शुरू हो जाती। बर्तानिया में भी मैंने देखा कि नमाज खत्म होते ही बातें मस्जिद के अंदर ही है।
नमाज से पहले कोई नहीं बोलता, यहां भी यहां का हाल वहां से बेहतर है। यहां भी नमाज के बाद बातें शुरू होती हैं। अरे भाई बातें करनी है तो वो पैसेज बना रखा है, उस पैसेज में आ जाकर जो बातें करनी हो करो, मस्जिद में क्यों बातें करो। लेकिन इस आपके पड़ोसी मुल्क अमेरिका में चले जाओ, वहां मसला काबू में है ही नहीं। वहां सब मस्जिद में सब कुछ होता है, मस्जिद और कम्युनिटी सेंटर में कोई तस्वूर अलग अलग नहीं है। चंद बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं, उन बड़ी बड़ी मस्जिदों में भी बैठे बैठे लोग बातें करते हैं, गप करते रहते हैं। तो ये जो आपस में बातें होती हैं, ये कहा जब खाना खा चुके जाओ, अब बैठकर आपस में बातें मत करते रहो। जो बड़ा आदमी जिसने दावत की है उसके साथ कोई बात करनी है वो अलग मसला है, वो तो एक वक्त जरूर हसबे जरूरत बात होगी, करके जाओ। लेकिन आपस में जो बातें गप शुरू होगी तो उसकी तो कोई आखिर ही नहीं है। तो फरमाया कि जब नम खा चुको तो जाओ, वला मुस्तानिसीन अली हदीफ इन ذَلِكُمْ كَانَ يُؤْذِي النَّبِيَّ فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ। ये जो तुम बैठे बैठे आपस में बातें कर रहे हो, अल्लाह के रसूल को इससे तकलीफ पहुंच रही, मगर वो तुम्हारा शर्म लिहाज करते हैं और तुम्हें कहते नहीं है कि भाई चले जाओ, शर्म लिहाज करते हैं। वल्लाहु ला यस्तहयी मिनल हक, अल्लाह ताला जरूरी बात बयान करने में कोई शर्म लिहाज नहीं करते। बस अल्लाह ने हुक्म दिया है कि नबी के घर में खाना खाकर फारिग होकर बैठे मत रहो, इससे साहेब खाना को परेशानी होती। ये सब आयतें नाजिल हुई हैं सन 5 हिजरी में हजरत जैनब बिन्त जहश रदी अल्लाह ताला अन्हा, जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की फूफीजाद बहन थी और हुजूर के मौला हजरत ज़ैद इब्न हारिसा के निकाह में थी। मियां बीवी में निबाह नहीं हुआ तो हजरत ज़ैद ने उनको तलाक दे दी। तलाक के बाद इद्दत गुजरी, इद्दत के बाद अल्लाह का हुक्म आया कि हमने हजरत ज़ैनब से आपका निकाह कर दिया। चुनांचे हुजूर ने उनसे बाकायदा दुनिया में भी निकाह किया, अल्लाह ने निकाह कर दिया। ये तो तकदीर में लोहे महफूज में अल्लाह के इल्म में जो बात तय थी उसकी इत्तला की। लेकिन दुनिया दारुल असबाब है, यहां दुनिया में भी निकाह हुआ। फिर निकाह होकर जब दुल्हन हुजूर के घर आई तो वलीमा किया हुजूर ने, और इतना बड़ा वलीमा हुजूर ने किसी बीवी का नहीं किया। कितना बड़ा, एक बकरी जबा की, इतना बड़ा वलीमा हुजूर ने किसी बीवी साहिबा का नहीं किया। हजरत जैनब का सबसे बड़ा वलीमा है, उसने एक बकरी जबा की है हुजूर ने। फिर खाया कितनों ने, अरब में एक तो बकरियां छोटी छोटी होती हैं, फिर एक बकरी को 10 आदमी बहुत इत्मीनान से चट कर जाते हैं। जब खाना पककर तैयार हुआ तो हुजूर ने हजरत अबू हुरैरा से कहा, वहां रास्ते पर जाकर खड़े हो जाओ और जो मिले उससे कहो हुजूर के वलीमा है, खाने की दावत है, चल। जो वहां से गुजरे उसको बुलाते रहियो, दावत के लिए दावत देकर खाने के लिए भेजो। जब 50 की तादाद पूरी हो जाए तो चले आइए। तो खड़े हो गए, जो मिला उसे भेज दिया। ये इल्ला यूज़ना लकुम को समझा रहा मैं कि इजाजत दी जाए, बहुत बड़े आदमी के यहां बाकायदा दावत दी जा रही है और दावत नामे छप रहे हैं और घर घर तकसीम हो रहे हैं। बहुत बड़े आदमी के इसकी जरूरत नहीं है, उसके यहां तो टुकड़ा मिल जाए यही गनीमत है, वही तबर्रुक है। तो हुजूर ने किसी को दावत नहीं दी, हजरत अबू हुरैरा को रास्ते में खड़ा कर दिया और कहा जो गुजरे उससे कहो खाने पर चल, खाने पर चल। और जब 50 आदमियों की तादाद पूरी हो जाए चले आइए। तो 50 तो ये खाए,
और दूसरे जो वहां होंगे घर व नौ तो घर थे हुजूर के, इतने आदमियों ने वो एक बकरी खाई थी। उस मौके पर खा खा कर लोग चले गए। तीन आदमी खाने से फारिग होकर बैठे बैठे बातों में लग गए। अब एक कमरा है, उस कमरे में एक तरफ दुल्हन दुबकी बैठी है, अभी पर्दे के अहकाम नाजिल नहीं हुए, अभी हिजाब के पर्दे के अहकाम नाजिल नहीं हुए, उस वक्त भी औरतें बहरहाल शर्म लिहाज तो होता ही औरतों में। तो ये कमरा है, उसी कमरे में दुल्हन है, उसी में मेहमान आ रहे हैं, खाना खा रहे हैं, वो बेचारी एक तरफ दुबकी बैठी है दुपट्टा ओढ़कर। अब खाना खाकर लोग चले गए, तीन आदमी बैठे बैठे बातें कर रहे हैं। तो हुजूर खुद उठे और हुजूर दूसरी बीवियों के यहां गए और हर एक के यहां दुआ सलाम करके आए कि जब साहिब खाना उठकर चला जाएगा तो इनको इशारा मिलेगा कि तुम्हें भी उठकर चले जाना चाहिए, घर का जिम्मेदार उठकर निकल गया। मगर वो ऐसा दिलचस्प बातों में थे कि हुजूर सब बीवियों से मिलकर आए, अब भी वो बैठकर बातें कर रहे। हुजूर वापस आए, आकर देखा अब भी बातें कर रहे, तो फिर हुजूर फिर उठे और फिर उठ करके फिर बीवी साहेबान के यहां दूसरों के यहां गए। अब जब हुजूर दूसरी मर्तबा गए तो इनको एहसास हुआ और ये उठकर चले गए और हुजूर निकल करके हजरत आयशा के घर तक पहुंचे और हजरत अनस ने पीछे से जाकर इत्तला की कि या रसूलल्लाह वो तीन आदमी चले गए। तो हुजूर लौट कर आए, उस वक्त ये आयतें नाजिल हुई और हुजूर ने तशरीफ लाकर दरवाजे पर पर्दा डाल दिया। हजरत अनस भी बाहर, ये खादिम है, हजरत अनस खादिम है, 15 साल के हो चुके हैं, 10 साल की उम्र में वो हुजूर की खिदमत में आए हैं और हजरत जैनब से निकाह 5 हिजरी में हुआ है, 5 हिजरी में हुआ है तो ये 15 साल के हो गए। तो 15 साल का लड़का हो गया, पर्दा है, अब ये बाहर रह गया, हुजूर ने पर्दा डाल दिया। तो इस मौके पर ये आयत नाजिल हुई कि बैठकर बातें मत करते रहो, इससे नबी को तकलीफ पहुंचती है, नबी तुम्हारा लिहाज करता है, कहता नहीं है, टोकता नहीं है, मगर अल्लाह दो टोक बतलाते हैं, अल्लाह ताला कोई शर्म लिहाज नहीं करते। अब पर्दा डाल दिया। वइदा सअलतुमुहुन्न मतअन फसअलूहुन्न मिन वराए हिजाब, फरमाया अगर तुम्हें हुजूर की बीवियों से कोई चीज मांगनी है तो पर्दा तो डाल दिया हुजूर ने, पर्दे के बाहर उधर ओट में रहो, बाहर रहो और पर्दे के पीछे से मांगो। ये औरत घर में है तो घर में उसे बुरका ओढ़ करके निकाब डाल कर नहीं रहना, औरत घर में जिस तरह से है रहे रहे, उसका घर है, केवाड़ बंद है, दरवाजे में पर्दा है। अब कोई अजनबी शख्स आया है, अपनी कोई जरूरत रखता है तो वो पर्दे के ओट में से पीछे से बात करेगा। मसलन उसको यही पूछना है कि साहेब खाना घर में है या नहीं, तो उसको भी पर्दे के उस तरफ से रहकर पूछना है। या जैसे हजरत अनस हुजूर के खादिम हैं, खादिम को तो घर से बार बार राब्ता करना पड़ता है, बाल्टी दे देना, खाना दे देना, फला चीज दे देना, तो वो खादिम भी वो पर्दे के उस तरफ खड़ा रहेगा और हुजूर की अजवाज मुताहरात से पर्दे के ओटने से मांगेगा। फरमाया वइदा सअलतुमुहुन नफस अलूहुन मिन वराए हिजाब, ذلك اطهر لقلوبكم وقلوبهن, कहा ये जो पर्दे के ओट से तुम हुजूर की अजवाज से मांग रहे हो, हुजूर की अजवाज उम्महातुल मोमिनीन है, मगर उम्महातुल मोमिनीन है दो मसलों में, एक जैसे मां से निकाह हराम है
अज़वाज मुताहरात से भी उम्मत का निकाह हराम है। दूसरे जैसे माँ का रिस्पेक्ट और खिदमत फर्ज है, हुजूर के अज़वाज की रिस्पेक्ट और खिदमत उम्मत पर फर्ज है। इन दो बातों में, और ये दो बातें भी मैंने जबरदस्ती दो बनाई हैं, वरना असल तो है हुर्मत निकाह। निकाह हराम होने में जो माँ के अहकाम है वो हुजूर की बीवियों के, बाकी अहकाम में अजवाज मुताहरात अजनबी हैं उम्मत के लिए। एक मरतबा हजरत आयशा की एक शागिर्दा है अमरा बिनत अब्दुलरहमान इब्न असद इब्न जोरारा, वो हजरत आयशा की खास शागिर्दा हैं, हजरत आयशा के पास पढ़ती थी। तो एक मरतबा उन्होंने कहा, या अम्मी, तो हजरत आयशा ने टोका, मैं तेरी माँ नहीं हूं, मैं तो मुसलमानों के मर्दों की माँ हूं, मुसलमानों के औरतों की माँ नहीं हूं, क्योंकि औरतों के साथ निकाह का कोई मतलब ही नहीं, मसला ही नहीं है, और मर्दों के साथ तो हुजूर की अजवाज सिर्फ एक मसले में, माँ से जैसा निकाह हराम है हुजूर की अजवाज से निकाह हराम है, बाकी तमाम मसाइल में हुजूर की अजवाज उम्मत के लिए अजनबी के हुक्म में थी। बस फरमाया कि पर्दे के पीछे से खड़े रहकर शाम कोई चीज मांगने में तुम्हारा दिल भी पाक रहेगा, अजवाज मुताहरात का दिल भी पाक रहेगा। दो शख्स जब आमने सामने हो जाते हैं तो दोनों के दिल में या किसी एक के दिल में बुरा ख्याल आता है, या आता है नहीं, आ सकता है। ये जो बुरा ख्याल आ सकता है, ये जब आड़ पर्दे के बगैर आमने सामने एक दूसरे के मुकाबिल होंगे तो इसके या इसके किसी भी के दिल में बुरा ख्याल आ सकता है। एक हदीफ है, जब नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज किया और मुजदलिफा से मीना आ रहे थे 10 तारीख को, तो हुजूर के पीछे चचाजाद भाई फजल इब्न अब्बास बैठे थे, हुजूर के ऊंट पर आगे हुजूर बैठे हैं, पीछे फजल बैठे हैं, ऊंट चल रहा है, एक दूसरे ऊंट भी चल रहे हैं, लोगों के ऊंट भी चल रहे हैं। तो एक ऊंट के करीब से जब हुजूर का ऊंट गुजरा तो उस ऊंट पर हौदे में एक कमरा बनाते थे ऊंट पर बैठने के लिए, खवातीन के पर्दे के साथ बैठने के लिए कमरा बनाते थे, उसको हौदा कहते थे। उस हौदे में कबीले खसम की एक औरत लड़की थी जवान, वो हज में आई हुई है और हज में उसका एहराम है और एहराम में चेहरा खुला रहता है औरत का, तो उसने हौदे का पर्दा हटाया। जब उसको पता चला कि हुजूर तशरीफ ले जा रहे हैं ऊंट पर, तो उसने पर्दा हटाया और हुजूर से मसला पूछा कि उसके अब्बा बहुत बूढ़े हो गए हैं, हज फर्ज हुआ उस वक्त तो उनमें बुढ़ापा इतना नहीं था, लेकिन अब बहुत बूढ़े हो गए हैं, बस वो अपने अब्बा की तरफ से अब्बा की जिंदगी में हज बदल कर सकती है? हुजूर ने फरमाया कर सकती है। मसला यही है, अगर कोई आदमी बहुत बूढ़ा हो गया, हज का सफर करने के काबिल नहीं रहा, अब उसे माल मिला, मालदार हुआ, उसके जिम्मे हज फर्ज नहीं है। लेकिन एक आदमी तवाना तंदुरुस्त है, तवाना ताकतवर और तंदुरुस्त बॉडी दुरुस्त है, और उसको माल मिला, जादो राहेला मिला, तो हज फर्ज है। अब आज करूं कल करूं, आज करूं कल करूं, ये होता रहा और बूढ़ा हो गया और हज करने के काबिल नहीं रहा, या अल्लाह न कर एक्सीडेंट हो गया और आजा टूट गए, अपाहज डिजेबल बन गया, वो सफर करने के काबिल नहीं रहा, तो अब अपनी जिंदगी में हज बदल करवा सकता नहीं करवा सकता? इमाम मालिक अलैहिर रहमा फरमाते हैं अपनी जिंदगी में हज बदल नहीं करवा सकता।
वसीयत करो मरने के बाद हज्जे बदल होगा। लेकिन इमाम मालिक अलैहि रहमा के अलावा तमाम फुकहा कहते हैं कि अपनी जिंदगी में भी हज्जे बदल करवा सकते हैं। ये हदीस उनकी दलील है। उस खातून ने मसला पूछा, मेरे अब्बा उन पर हज फर्ज हो गया है मगर अब वो इतने बूढ़े हो गए हैं कि ऊंट पर नहीं बैठ सकते। ऊंट की सवारी बड़ी तन तोड़ सवारी है। अगर आप एक घंटा ऊंट पर बैठ जाएं तो 24 घंटे खड़े नहीं हो सकेंगे, इतना बदन टूट जाएगा। वो चलता ही यूं चलता है। तो जो लोग ऊंट पर बैठने के आदि हैं वो तो ऊंट के साथ हरकत करेंगे तो बदन नहीं टूटेगा, और जो बैठने का आदि नहीं है उसके खिलाफ हरकत करेंगे। वो यूं कर रहा है तो वो यूं अकड़ कर बैठेंगे, फिर जब यूं होगा तो यूं होंगे तो बदन टूट कर रह जाता है। बुढ़ा आदमी सवारी नहीं कर सकता। एक लतीफा याद आया, आप हजरात का जहन बोझल हो गया है। हमारे यहां पालनपुर में एक बड़े हजरत थे, हजरत मौलाना अब्दुल्ला साहब मुद्दा जिल्लुहू, उनको पहचानते हैं, काकोसी के मोहतमिम मौलाना सुलेमान साहब भागल वाले। हमारे यहाँ पालनपुर में मारवाड़ से गर्मियों में मारवाड़ी ऊंट लेकर के मजदूरी करने आते हैं। हमारे यहाँ पालनपुर में ऊंट नहीं होते, मारवाड़ से आते हैं। तो मौलाना सुलेमान साहब ने एक मारवाड़ी से कहा, मुझे ऊंट पर बिठा। तो उसने कहा अच्छा, उसने वो मजदूरी करते हैं उस पर काठी वाठी नहीं होती है, तो वो बिठाया तो पीछे डूब पकड़ करके बैठे, उसने खड़ा किया और लेकर के इधर उधर घुमा कर लाया। फिर जब उसने बिठाया तो वो अगले पैर टेकता है यूं, तो उन्होंने जोर से डूब पकड़ रखी। जब उसने अगले पैर टेक दिए और थोड़ा वक्फा किया तो वो समझ गए कि बैठ गए, तो उन्होंने वो डूब छोड़ दी। अब वो पिछले पैरों पर जब यूं बैठा तो पीछे लुढ़क गए और मिट्टी मिट्टी हुए और कपड़े झाड़ते हुए उठे, कहने लगे साला दो मर्तबा बैठता है। तो चलता भी ऐसे ही है। जब ये मसला देख रहे हुजूर को देख रही और मसला पूछ रही, मगर हुजूर तो उसकी तरफ मुतवज्जे है और वो किसी को कहीं और देख रही, तो हुजूर समझ गए पीछे फजल बैठे थे वो उसको देख रहे और वो उसको देख रही है, मसला हुजूर से पूछ रही। तो हुजूर ने यूं हाथ करके सर घुमा दिया फजल का, हाथ करके फजल का सर घुमा दिया। अब उधर देखने के बजाय इनका मुंह इधर कर दिया। बाद में चचा ने पूछा तो हुजूर ने फरमाया, लौंडिया भी जवान थी, लौंडा भी जवान था, मुझे खतरा हुआ कि शैतान उसके दिल में कोई बुराई डाल दे या इसके दिल में कोई बुराई डाल दे, इसलिए मैंने उसको तो घुमा नहीं सकता, तो मसला पूछ रही है और वो एहराम में है, उसको चेहरा खुला रखना जरूरी है, इसको देखने की क्या जरूरत है। मसला समझ लो, यहां औरत के लिए मजबूरी हो बदन खोलने की तो अब पर्दा करना मर्दों के जिम्मे हो जाता है, मर्द नजरें फेरे। असल पर्दा तो औरत के जिम्मे है, लेकिन अगर औरत के लिए कोई मजबूरी है, उसको चेहरा खोलना है बदन खोलना है, तो अब पर्दा करना मर्दों के जिम्मे जरूरी हो जाता है। चुनांचे हुजूर ने फजल का यूं मुंह घुमा दिया। मैं तो ये समझा रहा हूं कि अगर दो चेहरे आमने सामने होंगे तो किसी के भी दिल में बुरा ख्याल आ सकता है, और बीच में हिजाब है, आड़ है, एक पर्दे के उस तरफ है एक पर्दे के इस तरफ है, तो कोई बुराई का ख्याल नहीं आएगा। मगर उसमें भी एक शर्त है, बुराई का ख्याल ना आने के लिए एक शर्त है। वो शर्त यह है कि औरत पर्दे के पीछे से अजनबी मर्द से लचकदार आवाज में गुफ्तगू न करे, कड़क आवाज में गुफ्तगू करे, तो बुरा ख्याल नहीं आएगा। और अगर नरम लहजे में औरत ने बात की तो पर्दे के पीछे से बुरा ख्याल आ सकता है।
इसलिए हुक्म ये है कि जनानी आवाज में, लचकदार आवाज में गुफ्तगू मत करो, कड़क आवाज में गुफ्तगू करो। अव्वलन तो औरत को अजनबी मर्द से गुफ्तगू करनी ही नहीं है। आजकल एक मुसीबत आई है, किसी को फोन करो तो सबसे पहले औरत उठाती है और वो राब्ता करके पूछा आप कौन हैं, कहाँ रहते हैं, कब पैदा हुए हैं, कब मरेंगे, पूरी बायोग्राफी ग्राफी पूछेगी। फिर उसके बाद में वो अपने शौहर भी उसका वहीं बैठा है, अब वो फोन शौहर को देगी, ले बड़वा तेरा फोन है सुन। और ये भी हमें सुनाई देता है कि वो अपने शौहर से ये कह रही, वो भी हम सुन रहे हैं। ये एक मुसीबत आ गई है इस जमाने में, जब से फोन आए हैं, किसी को फोन करो तो पहले औरत उठाती है, दुनिया भर की तफसीलात पूछती है। अरे भाई फोन आया है, घर में साहिब खाना नहीं है, उठाओ और कहो घर में साहिब खाना नहीं है, रख दो, वो दूसरे वक्त में रब्ता करेगा। लेकिन जब मजेदार लचकदार बातें शुरू करोगे तो बुराई का ख्याल तो पैदा हो गई। और अगर चेहरे आमने सामने हैं तो चाहे न बोलो, बुराई का ख्याल पैदा हो जाएगा। तो फला फरमाया ज़ालिक अतहरु लिक़ुलूबिकुम व क़ुलूबिहिन, ये बात पर्दे के ओट में से रहकर कोई चीज मांगना अज़वाज उम्महातुल मोमिनीन से, इसमें दोनों के लिए क़ुलूब की सफाई है। अब मेरे भाइयों सुनो असल हुक्म है, वमा कान लकुम अन तुज़ू रसूलल्लाह, तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं है कि अल्लाह के रसूल को सताओ। ये हुक्म है नेगेटिव, इसका पॉजिटिव हुक्म आएगा कि नबी पर दुरूद भेजो, ताजिम करो, दुरूद भेजो, ये आखिरी दर्जे की ताजिम है। वो पॉजिटिव हुक्म आएगा, ये नेगेटिव हुक्म है। वमा कान लकुम अन तुज़ू रसूलल्लाह, तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं है कि तुम अल्लाह के रसूल को सताओ। अभी दो आयतों के बाद में हुजूर पर दुरूद व सलाम भेजने की आयत आएगी, वो इस हुक्म का मुकाबिल हुक्म है। नबी को सताने की बहुत सी शक्लें हो सकती हैं, किसी शक्ल से आकाए नामदार सरकार मदीना को अजियत नहीं पहुंचानी, तकलीफ नहीं पहुंचानी। एक हदीस बयान करूं, जब हुजूर ने शाहान अजम को दावत इस्लाम के खतूत लिखे तो ईरान के बादशाह को भी खत लिखा। ये खत गया उससे पहले तीन बातें पेश आई थी, खत पहुंचने से पहले तीन बातें पेश आई थी। ईरान के बादशाह ने ख्वाब देखा था कि उसके महल की 14 छोटी छोटी बुर्जियां गिर पड़ी। ये ख्वाब है, खारिज में नहीं गिरी। अगर किसी किताब में लिखा खारिज में गिरी तो गलत है। और अलबदाया व निहाया में सराहत है कि बादशाह ने ख्वाब देखा था, ख्वाब में 14 बुर्जियां गिर पड़ी, आंख खुल गई। ये कोई अच्छा ख्वाब नहीं है, अपने महल की बुर्जियों का गिर जाना ये तो बुरा ख्वाब है। जैसे कहते हैं ना, एक बादशाह ने ख्वाब देखा उसके सारे दांत गिर गए, काफिर बादशाह या कोई भी बादशाह था, तो दांतों का गिर जाना ख्वाब में ये कोई अच्छा ख्वाब नहीं। तो उसने एक बंदे को जो ताबीर जानता था बुलाया, भाई मैंने ये ख्वाब देखा है, क्या ताबीर है? उसने कहा आपकी सारी औलाद आपके सामने मर जाएगी। तो बड़ा गुस्सा आया बादशाह को, जेल में बंद कर दिया। फिर दूसरे ताबीर देने वाले को बुलाया, भाई मैंने ये ख्वाब देखा है। उसने कहा आप अपनी सारी औलाद से ज्यादा जिएंगे,
उसने कभी वाह वाह इनाम दिया ले। मामू को मामू जान कहो तो डॉलर मिले, और बाप का साला कहो तो मामू है तो बाप का साला ही है, लेकिन बाप का साला कहोगे तो थप्पड़ मारेगा, और मामू जान कहोगे तो डॉलर देगा। तो उसने भी ताबीर बतलाई, इसने भी ताबीर बनाई, खूबसूरत ताबीर इसने बतलाई, बात तो एक ही है। तो एक तो बादशाह ने ख्वाब देखा कि उसके महल की 14 बुर्जियां गिर गई, दूसरा आलम खारजी का वाकया था, ईरान वाले मजूसी आग को पूजते थे और आग उनका जो बड़ा मंदिर था उसमें 1000 साल से कंटिन्यूस आग जल रही थी, एक दिन एकदम आग बुझ गई, बगैर किसी रीजन में बगैर सब आग बुझ गई। तो जो सबसे बड़ा पुजारी था उसने बादशाह को इत्तला की एक दिन अचानक आग बुझ गई, ये भी नहुसत। और जो फौज का कमांडर इन चीफ था मुबधान, उसने ख्वाब देखा कि ईरान के घोड़े और अरब के ऊंट आमने सामने मुकाबला हो रहा है, तो घोड़े दबाते हैं लेकिन वो ऊंट दबाते चले आ रहे हैं, घोड़े पीछे जा रहे हैं। आंख खत्म हुई, ख्वाब खत्म हुआ। ये ख्वाब भी बुरा है, घोड़े ईरान की तरफ हैं और ऊंट अरब की तरफ से, ईरान और अरब का बॉर्डर लगा हुआ है, तो ऊंट जो है दबाते आ रहे हैं और घोड़े पीछे हट रहे हैं। तो उसने बादशाह ने दरबार बुलाया, पूरे मुल्क के सरबराउदा लोगों को बुलाया, क्योंकि उसने एक ख्वाब देखा है, एक मंदिर के पुजारी ने वाकया देखा है, एक मुबधान ने ख्वाब देखा है। उसी मजलिस में हुजूर का नामा पहुंचा है, खत पहुंचा है। तो बौखलाया हुआ तो था ही, वो ख्वाबों से वाकयात से बौखलाया हुआ तो था ही, अब हुजूर का ख्वाब पहुंचा, खत पहुंचा कि मुसलमान हो जा तेरी हुकूमत महफूज रहेगी, और अगर मुसलमान नहीं हुआ तेरी हुकूमत जाएगी। अब उसने इस खत को इनके वाकयात के साथ जोड़ा और उसको गुस्सा आया और उसने फाड़ कर फेंका, वो चमड़े पर लिखा हुआ था, आधा फटा सारा नहीं फटा। फिर उसने फौरन, हुजूर ने जो खत लिखा था वो बहरेन के आमिल गवर्नर को खत लिखा था कि वो पहुंचाएगा, तो उसने बहरेन के गवर्नर को आर्डर भेजा कि 2 मजबूत आदमी मदीना भेजो, और ये गुस्ताख जिसने मुझे खत लिखा है उसको गिरफ्तार करके लाओ मेरे पास। हुजूर को गिरफ्तार करने 2 आदमी जा रहे हैं। खैर वो दोनों शख्स जब मदीना पहुंचे हैं तो वहां का तो नक्शा ही कुछ और था, 2 क्या गिरफ्तार करेंगे, हुजूर को गिरफ्तार करके ले जाएंगे। लेकिन जब वो हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए हैं तो रिवायत में है कि उनकी मूछें बड़ी बड़ी थी और दाढ़ी मुंडी हुई थी, तो उनकी शक्लें देखकर हुजूर को इतनी नफरत आई कि हुजूर ने चेहरा फेर लिया और फरमाया वही लकुमा मन अमरकुमा बिहादा, तुम्हारा नास हो तुम्हें ऐसी चेहरा बनाने को किसने कहा। तो उन्होंने कहा अमरना रब्बुना, हमारे लॉर्ड ने हमें कहा है, यानी हमारे यहां का कल्चर है, इसलिए हमने मुझे रख रखी है दाढ़ी मुंड रखी। तो उन्होंने फरमाया वाला किन्ना रब्बी अमरनी बे एफा इल्लाहियती व एफा इशारिबी, फरमाया कि मगर मेरे लॉर्ड ने, मेरे परवरदिगार ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं दाढ़ी को माफ रखूं, काटू न, और मूछों को ज्यादा से ज्यादा पस्त करूं, मेरे लॉर्ड ने तो मुझे ये हुक्म दिया है।
मुझे तो इस हदीस में ये समझाना है कि उनकी शक्लें देखकर हुजूर को इतनी तकलीफ पहुंची कि हुजूर ने चेहरा फेर लिया। बस मेरे वो भाई जो अपनी शक्लें काफिराना माहौल से मुतासिर होकर बुरी बनाए हुए हैं, कल कयामत को जब हुजूर के साथ आमना सामना होगा, उस दिन अगर हुजूर ने चेहरा फेर लिया तो क्या होगा? और मौत कब आएगी किसी को नहीं मालूम। चलते चलते मौत तो आती है, जिंदगी तो एक पानी का बुलबुला है, कब टूट जाए कुछ पता नहीं। बस आदमी को हर हाल में इस तरह ऐसा रहना है कि जब मौत को आना हो वेलकम, अपने आप को तैयार रखना है। तो मैं मिसाल दे रहा था कि हुजूर को तकलीफ पहुंचाने की बहुत सी सूरतें हो सकती हैं, कोई सूरत नहीं। उन सूरतों में से एक सूरत है हुजूर की वफात के बाद हुजूर की बीवियों से निकाह करना, ये भी तकलीफ पहुंचाना है, ये भी हुजूर को तकलीफ पहुंचाना है। देखो इसीलिए अगर कोई आदमी बीवी को 3 तलाक दे दे, हिमाकत करे जहालत से, और अब जितने एडवोकेट हैं सब जाहिल हैं, जाहिल हैं यानी अहकाम शरिया नहीं जानते हैं, वो तलाक में 3 तलाक ही लिखते हैं। अरे तलाक तो एक देनी है और वो भी रजई देनी है, उससे आगे तो देनी ही नहीं है, लेकिन लोग हिमाकत करते हैं, धड़ाधड़ 3 फेर करते हैं और फिर रोते हैं और कहते हैं हमारे आंसू पूछो। अब कौन पूछेगा, तूने तो अपने पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मारी। अब मसला यह है कि वो हमेशा के लिए उसके लिए हराम हो गई बीवी। हां वो बीवी किसी और से निकाह करे और वो शहद चखने के बाद मर जाए या तलाक दे दे अपनी मर्जी से, तो फिर इद्दत गुजरने के बाद में पहला शोहर निकाह कर सकता है। ये कुरान में है ये मसला। ये जो मसला है ये पहले शोहर के लिए सजा है कि तूने 3 तलाक क्यों दी, ले अब तेरी बीवी दूसरे के तसर्रुफ में जाएगी, जब तक दूसरे के तसर्रुफ में जाए नहीं जाएगी तेरे लिए हलाल नहीं। तो बीवी का दूसरे के तसर्रुफ में जाना ये भी तकलीफ दे। और फिर इस जिंदगी में, और शौहर मरकर चला गया, अब उसकी बीवी इद्दत पूरी हुई, उसने निकाह कर लिया, तो अब उसका शौहर तो इस दुनिया में नहीं है, उसको क्या तकलीफ होगी, तो दूसरी दुनिया में है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात भी हयात है, जैसे शोहदा की वफात भी हयात है कुरान में है, ऐसे अंबिया की वफात भी हयात है। पर जब हयात है तो गोया हयात में बीवी ने दूसरों से, दूसरे ने बीवी से निकाह कर लिए, तकलीफ दे बात है। और हम जो मरते हैं, हम तो मर कर गए, बस हमारे पीछे हमारी बीवी अगर इद्दत के बाद निकाह कर ले तो जायज है, लेकिन हुजूर तो हयात हैं, मरने के बाद भी हयात हैं। बस फिर एक सवाल है कि शोहदा भी हयात हैं, उनकी बीवियां इद्दत के बाद क्यों निकाह कर लेती हैं, नबी की बीवियां क्यों नहीं कर सकती, नबी की बीवियां कितनी होती हैं? पर शोहदा तो लाखों हैं, अब वो लाखों बीवियां बगैर शोहर के बैठी रहेंगी तो कौन पालेगा पोसेगा उनको? और नबी की तो 1, 2, 3, 4, 8, 9 बीवियां हैं, अगर वो बैठी रहें तो क्या फर्क पड़ता है। बहरहाल मैं समझा ये रहा हूं कि बीवी का दूसरे के तसर्रुफ में जाना ये भी कोई पसंदीदा नहीं है, अजियत दे है। तो उस ये हुक्म यहां आया कि वमा कान लकुम अन तुज़ू रसूल अल्लाह, तुम्हारे लिए जायज नहीं है, मुनासिब नहीं है कि तुम अल्लाह के रसूल को सताओ, ये तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं है। वला अंतन के हु अज़वाजहू मिन बादिही अबदन, और न तुम्हारे लिए ये जायज है कि हुजूर के दुनिया से गुजरने के बाद तुम कभी भी हुजूर की अज़वाज से निकाह करो,
ये हुक्म यहां इसलिए आया है कि ये हुजूर को तकलीफ पहुंचाने की एक सूरत है। इन्ना ज़ालिकुम काना इंदल्लाहि अज़ीमा, हुजूर की बीवियों से उम्मती का निकाह करना, सिर्फ हुजूर नहीं, किसी भी नबी का, किसी भी नबी की वफात के बाद उसकी बीवी से उम्मती का निकाह नहीं हो सकता, अल्लाह के नजदीक ये बहुत बड़ी भारी बात है, इसलिए ममानत की। ये ममानत इस जगह क्यों आई? नबी की ताजीम जरूरी है, नबी की ताजीम पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरह से जरूरी है। ये नेगेटिव है, ऐसी हरकतें मत करो जिससे नबी को तकलीफ पहुंचे। अब आगे हुक्म आएगा कि डायरेक्ट पॉजिटिव नबी के ऊपर दुरूद भेजो, दुरूद के माने हैं आखिरी दर्जे के, रिस्पेक्ट करो, ताजिम करो। ये हुक्म मुकाबले में आएगा, और ये नेगेटिव हुक्म आया कि नबी को किसी तरह से तकलीफ मत पहुंचाओ। फिर उसके बाद में अजवाज मुताहरात को कहा, अजनबी अजवाज मुताहरात से कोई चीज मांगे तो पर्दे की ओट में खड़ा रहकर मांगे। वैदा साल तुमुहुन्ना मतान फसलुहुन्ना मिन वराए हिजाब। और अजवाज मुताहरात के पास कौन जा सकता है, घर में कौन जा सकता है? तो फरमाया, वल्ला जुनाह अलैहिन्न फी आबाइहिन्न। अजवाज मुताहरात के बाप, जैसे हजरत हफ्सा के अब्बा हजरत उमर, उनके बेटे यानी हुजूर के अलावा पहले शोहर से बेटे, उनके भाई, उनके भतीजे, उनके भांजे और मुसलमान औरतें और मुसलमान और बांदियां चाहे गैर मुस्लिम हो, ये जा सकते अंदर। तो अजनबी बाहर खड़ा रहेगा पर्दे के ओट में, और ये जो महारिम है या महारिम जैसे हैं ये जा सकते हैं अंदर। ये एक पहलू से हुक्म दिया नबी की ताजिम का कि नबी को तकलीफ मत पहुंचाओ। फिर अब दूसरे पहलू से हुक्म दिया जा रहा कि नबी पर दुरूद भेजो। दुरूद किसको कहते हैं? दुरूद फारसी लफ्ज है, अरबी लफ्ज नहीं है। अरबी लफ्ज है सलाह। सलाह के माना सोहेली रहमतुल्लाह अलैह ने अर-रौदुल उनूफ में बयान किए हैं, और वो हजरत मौलाना इदरीस साहब कांधलवी कुद्दसा सिर्रुहू ने मिश्कात की शरह अत्तालीक उस-सबी में किताब उस-सलाह के शरू में नकल किए हैं कि सलाह के माने हैं गायते इन इताफ, आखिरी दर्जे का मेलन। गायते इन इताफ, इसके लिए अरबी में लफ्ज है सलातुन, अल्लाह का हुजूर की तरफ आखिरी दर्जे का मेलन। ये हुजूर का अल्लाह पर दुरूद भेजना है। इन अल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लून अलन नबी, अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते इस नबी पर दुरूद भेजते हैं, यानी अल्लाह का आखिरी दर्जे का मेलान है। और दो रुकू पहले ये आयत आई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु लियुख्रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। अल्लाह ताला और फरिश्ते मोमिनिन पर दुरूद भेजते हैं ताकि मोमिनिन को तारीकियों से निकाल कर लाइट में लाएं। युसल्ली अलैकुम यानि अल्लाह मोमिनिन की तरफ बेहद माइल हैं, गायते इन एताब। और बंदे जब अल्लाह की तरफ आखिरी दर्जे के मुतवज्जे होते हैं, इसका नाम सलाह है, नमाज है। अकीमुस्सलाह जो है ये सलाह वही लफ्ज है, बंदों का जो आखिरी दर्जे का मेलान अल्लाह की तरफ है, और उस आखिरी दर्जे का भी आखिरी दर्जे में मेलान सजदे में होता है। बहरहाल सलात के माने हैं आखिरी दर्जे का मेलान।
और बाज अल्फाज ऐसे होते हैं कि निस्बतें बदलने से माना बदलते हैं। मोहब्बत लो, मियां बीवी की मोहब्बत उसका सूरत और है, माँ बाप की औलाद के साथ मोहब्बत उसकी सूरत और है, आदमी का अल्लाह रसूल से मोहब्बत इसकी सूरत और है, आदमी का कारोबार से मोहब्बत उसकी सूरत और है। तो मोहब्बत लफ्ज है लेकिन कहाँ इस्तेमाल हो रहा है, उसके इस्तेमाल से सूरतें बदलती हैं। तो सलात की भी सूरतें बदलेंगे कि बंदे की अल्लाह के लिए सलाह, अल्लाह की बंदों पर सलाह, अल्लाह की इस नबी पर सलाह, नमाज सलाह, नमाज नहीं, नमाज जो लफ्ज है ये तो फारसी लफ्ज है और संस्कृत का लफ्ज नमना, वहां से नमाज बनी। तो नमाज तो हम सलाह का तर्जमा करते हैं, वरना सलात के माने तो हैं गायते इन इतौफ, आखिरी दर्जे का मेलन। फिर ये हुक्म दिया कि अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते आखिरी दर्जा तक मेहरबान हैं हुजूर पर, अय ईमान वालो तुम भी आखिरी दर्जा मेहरबान रहो, सलात व सलाम भेजो। अब ये दोनों तरह से हुक्म आया, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों तरह से हुक्म आ गया, अल्लाह के नबी को मत सताओ और नबी के आखिरी दर्जे की ताजिम करो। फिर अल्लाह ताला हुक्म को बढ़ाएंगे और बढ़ा कर ले जाएंगे कि नबी ही को नहीं मोमिनीन को भी मत सताओ। जो लोग मोमिनीन को सताते हैं, इन अल्लज़ीना युज़ून अल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरह व अअद्द लहुम अज़ाबं मुहीना, वल्लज़ीना युज़ूनल मुमिनीना वल मुमिनात बिग़ैर मक्तसबु फ़क़द इहतमलु बुहताना व इस्मन मुबीना। अल्लाह रसूल को मत सताओ और मोमिनीन को भी मत सताओ। यहां तक बात पहुंचने के बाद अब हिजाब का आयत आएगी और वो भी हुजूर की बीवियों से शुरू होगी कि अगर हुजूर की बीवियां घर से निकलें। अब तो वक्त भी घट रहा है, लिहाजा आज अभी जल्दी जल्दी करेंगे तो मेन आयत आई है हिजाब की, जो हिजाब की मेन आयत है वो आई है, उसको जल्दी जल्दी मैं बयान कर दूंगा तो आप ज़रा ठीक से नहीं समझेंगे। लिहाजा यार जिंदा सोहबत बाकी, आज नहीं तो कल सही। La ilaha